हेलो गाइस, तो आज मैं आपके सामने न्यू पल्सर 150 CNG का रिव्यू करूंगा। पूरा मेरा वीडियो पूरा देखना ताकि आपको मिल सके इस बाइक के रिलेटेड पूरी जानकारी। कितनी फायदेमंद है ये बाइक आपके लिए और आप ये कहां से खरीद सकते हैं। कार और बाइक की जानकारी के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए और साथ में बेल आइकन का बटन दबाइए। तो चलिए देखते हैं। आपको पहले मैं इसकी एक झलक दिखा देता हूँ कैसी दिखती है। अब मैं इसका पूरा रिव्यू करता हूँ। सब्सक्राइब कीजिए ऑटो जानकारी को और साथ में बेल आइकन जरूर दबाइए ताकि सभी कार्स और बाइक की जानकारी मिल सके। फ्रंट काउल में कोई चेंज नहीं का है, वही सेम बिग टिंटेड फ्रंट काउल है। 35 वॉट की बड़ी हेडलाइट है 2 पायलट लैंप के साथ। क्लियर लेंस इंडिकेटर है जिनकी क्वालिटी बढ़िया है। अब चलते हैं हम इसके फ्रंट सस्पेंशन की ओर। 37 mm के टेलीस्कोपिक फ्रंट फॉक्स विद एंटी फ्रिक्शन बुश सस्पेंशन है जो कि थिक और स्ट्रॉन्ग है ताकि आपको दे सके कंफर्टेबल राइड। और जैसा कि आप देख रहे हैं ये वाकई में थिक सस्पेंशन है। फेंडर पर भी ग्राफिक ऐड करा है जो कि ब्लू और कार्बन फाइबर फिनिश है और जो एक बढ़िया लुक देता है। और साथ में रिम पर भी ब्लू कलर का स्टिकर है जो कि व्हील को एक स्पोर्टी लुक देता है। 6 स्पोक अलॉयज ट्यूबलेस टायर है। 90x90 17 इंच का ट्यूबलेस टायर है। फ्रंट में 260 mm का डिस्क ब्रेक है जो कि परफॉर्म करता है क्विक ब्रेकिंग। एक बार मैं फिर से पूरा लुक दिखा देता हूँ। यह है इसका पूरा लुक। जैसा कि आप देख रहे हैं टैंक और टैंक स्ट्राउट्स पर जेड कलर के ग्राफिक्स हैं और साथ में कार्बन फाइबर की फिनिश भी है। और नीचे इसमें इंजन काउल भी ऐड करा है और उसको भी जेड कलर के ग्राफिक्स हैं जो इस बाइक को एक प्योर स्पोर्टी लुक देता है। और आपको इसका नया लुक कैसा लग रहा है प्लीज मुझे कमेंट करके बताएं। एक बार मैं इसके ग्राफिक्स को पास से दिखा देता हूँ। ये कार्बन फाइबर की फिनिश है और ये जेड पैटर्न है। अब इस बाइक में इंजन काउल भी ऐड करा है जिस पे ब्लू कलर के ग्राफिक्स और साथ में कार्बन फाइबर की फिनिश भी है। और इंजन काउल एक स्पोर्टी लुक देता है और साथ में ये इंजन गार्ड भी है जो कि आपके इंजन को नीचे से बचाएगा ताकि आपके इंजन पर स्क्रैचेस ना आ सके। और इस काउल को ऐड करने के बाद एक स्पोर्टी लुक नजर आता है प्योर। अब मैं इसके काउल को फ्रंट से दिखाता हूँ। यहाँ पे 4 कटिंग्स है जो कि काफी स्टाइलिश है और कुछ परसेंटेज ये इंजन की हीट को भी कम करेगा ताकि जो हवा है वो डायरेक्ट इंजन पर टच करे। मेरे हिसाब से इंजन काउल आपने अपाचे RTR में देखा होगा बट अब पल्सर 150 में भी ऐड हो चुका है। अब चलते हैं हम इसके इंजन की ओर। 150 सीसी का इंजन है। 4 स्ट्रोक 2 वेल एयर कूल्ड सिंगल सिलेंडर ट्विन स्पार्क DTS इंजन है जिसकी मैक्सिमम पावर 14 PS और मैक्सिमम टॉर्क 13.4 Nm है। और इसमें आपको ड्यूल हॉर्न मिलेंगे जिसकी आवाज काफी तेज है, आप वीडियो में सुनना। इसके इंजन में 2 स्पार्क प्लग है जिसका मतलब है कि एक पिस्टन में जल्दी कंबशन होगा तो आपको जल्दी पावर मिलेगी और बेटर फ्यूल एफिशिएंसी। अब आप जैसे कि यहाँ पर भी देख सकते हैं यहाँ पर भी कार्बन फाइबर की फिनिश है। एक बार मैं इसको पास से दिखा देता हूँ ताकि आपको अच्छे से दिख सके। और इस बाइक पे कार्बन फाइबर फिनिश का काफी यूज करा है क्योंकि ये एक स्पोर्टी नेचर की बाइक है। ये बाइक उन लोगों के लिए काफी कंफर्टेबल रहेंगी जो ऑफिस गोइंग है, फैमिली पर्पस है, यंगस्टर है, उनके लिए ये बेस्ट ऑप्शन है। एग्जॉस्ट टैग साइलेंसर है। साइलेंसर पर एल्युमिनियम कवर है ताकि गर्म होने के बाद जल्दी ठंडा हो जाए। ट्विन सस्पेंशन विद नाइट्रॉक शॉक्स अब्जॉर्बर और ये झटके को अब्जॉर्ब करता है ताकि आपकी राइड को बना सके कंफर्टेबल राइड। और इस सस्पेंशन को आप एडजस्ट भी कर सकते हैं अपने कंफर्ट के हिसाब से। अब पल्सर की इस बाइक में आपको रेयर में डिस्क ब्रेक मिलेगा जो कि 230 mm है। रेयर काउल्स पर भी ग्राफिक्स ऐड करें। 120x80 17 इंच का वाइड ट्यूबलेस टायर है जो आपको कंफर्ट और स्टेबिलिटी प्रोवाइड करता है। वही सेम LED टेल लाइट है।
अब इसमें चैन कवर हटा दिया गया है और जो चैन है वो मोटी है, तो इससे ये होगा कि अब आपको चैन की प्रॉब्लम नहीं होगी। व्हील बेस बड़ा है जो कि है 1345 mm और इसका जो कर्व वेट है वो है 144 kg। लेंथ है इसकी 2035 mm, हाइट है इसकी 1115 mm और विड्थ है इसकी 765 mm। 5 स्पीड गियर बॉक्स है, एक नीचे 4 ऊपर। 165 mm की ग्राउंड क्लियरेंस है जो कि ठीक है। और अब इंजन काउल भी लगाती है जो कि और बढ़िया है। आपको बाइक कैसी लग रही है आप मुझे नीचे कमेंट में बता सकते हैं और वीडियो को लाइक कर दो। 2 पीस ग्रैब रेल्स है जिनकी फिनिशिंग काफी बढ़िया है। आपको इसमें स्प्लिट सीट मिलेगी जो कि काफी कंफर्टेबल है और इसका जो कुशन है वो सॉफ्ट है जैसा कि आप देख पा रहे हैं। और सीट जो है वो थोड़ी रबराइज्ड है ताकि स्लिप ना होए। और इस बाइक पे 2 लोग आराम से बैठ सकते हैं, साथ में सामान भी आराम से रख सकते हैं। पूरी कंफर्टेबल लॉन्ग सीट है। और ये टैंक पे लगा है टैंक पैड जो कि टैंक को स्क्रैचेस से बचाता है और ये स्टाइलिश भी है। अब चलते हैं हम इसके फ्यूल टैंक पे जो कि 15 लीटर का बड़ा फ्यूल टैंक है, मस्कुलर लुकिंग है और इसकी माइलेज आपको 60 के अराउंड मिल जाएगी। अब चलते हैं हम इसके हैंडल और स्विचेस पर। क्लिप ऑन हैंडल बार है जिससे हैंडलिंग इजी हो जाती है। बैकलाइट स्विच है और रात को ये काफी मदद करते हैं स्विचेस को जानने में। स्विच की क्वालिटी काफी बढ़िया है और इजी ऑपरेट वाले हैं। इसके जो हॉर्न की आवाज है वो काफी तेज है क्योंकि इसमें ड्यूल हॉर्न है। एक बार मैं आपको आवाज सुना देता हूँ हॉर्न की। ये इसका टर्न इंडिकेटर है, ये इसका हाई बीम लो बीम है, ये इसका पासिंग स्विच है, सेल्फ बटन, ये इसका इंजन किल स्विच है, ये इसका सेल्फ का बटन है। इसमें आपको किक नहीं मिलेगी और बाकी मॉडल में आपको किक मिलेगी। अब चलते हैं हम इसके स्पीडोमीटर की ओर। स्पीडोमीटर पर भी कार्बन फाइबर की फिनिश है। एनालॉग टैकोमीटर है, आरपीएम लाइट है, टर्न इंडिकेटर है, न्यूट्रल का है, ये हाई बीम लो बीम का, ये बैटरी इंडिकेशन है, ये डिजिटल फ्यूल गेज है, ये डिजिटल स्पीडोमीटर है, ये डिजिटल ओडोमीटर है और ये ट्रिप 1 है। ओडोमीटर ऐसे 4 किलोमीटर दिखा रहा है और ट्रिप दिखा रहा है 4.4 किलोमीटर। काफ़ी स्टाइलिश स्पीडोमीटर है। इन सभी फीचर्स के साथ इसका प्राइस है एक्स शोरूम दिल्ली 80,794। आपको ये बाइक पसंद आ गई और आप इस बाइक को खरीदना चाहते हैं तो आप सीधा स्वदेशी बजाज के शोरूम में आ जाइए जो कि राजा गार्डन में है, नियरेस्ट मेट्रो स्टेशन रजौरी गार्डन। यहाँ पर आपको बेस्ट ऑफर मिलेंगे, इजी फाइनेंस अवेलेबल है और तरह तरह के ऑफर भी चलते रहते हैं। और अभी ऑफर चल रहा है 100% फाइनेंस है गवर्नमेंट एम्प्लॉयज के लिए। और अभी बजाज प्लेटिना पे ऑफर चल रहा है 5 फ्री सर्विस, 5 फ्री ईयर वारंटी और 5 फ्री ऑन डैमेज इंश्योरेंस। तो अगर आप टैगोर गार्डन, रजौरी गार्डन या मोती नगर में रहते हैं आसपास तो आप अपनी बाइक स्वदेशी बजाज से ही खरीदे क्योंकि आपको भी अच्छा लगेगा, हमें भी। और वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर देना, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करते हैं। और अगर आपको कोई क्वेश्चन पूछना है इस बाइक के रिलेटेड तो आप नीचे कमेंट में मुझे लिख सकते हैं। धन्यवाद। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना, लाइक करना ना भूलें और कमेंट और शेयर जरूर करें। धन्यवाद।